हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। सर्दी खांसी जुकाम ये बहुत ही आम सी बीमारी है जो कभी भी हो सकती है और इसे हम घरेलू नुस्खों से भी ख़त्म कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं घर पे ही रखे हुए चीज़ों से ये नुस्खा। यहाँ पे मैं 10 से 12 तुलसी के पत्ते तोड़ लूँगी और इसे साफ पानी से धो लेंगे। फिर हम लेंगे 2 लौंग, अदरक के टुकड़े, एक छोटा सा दालचीनी। अगर आप 5 साल से ऊपर के बच्चे या फिर किसी बड़े बुजुर्ग के लिए बना रहे हैं तो इसमें काली मिर्च ज़रूर डालें। अब इन सबको हमें कूट लेना है। अब इसके रस को हम अच्छे से निचोड़ लेंगे। यहाँ पे करीब 2 टेबल स्पून के आसपास रस निकला है। अब हम इसे थोड़ा सा देसी गाय का घी लेंगे, 1 चुटकी हल्दी पाउडर, अब इस मिश्रण को हमें लो फ्लेम पे पकाएंगे जब तक कि ये गाढ़ी नहीं हो जाती। इसको गाढ़ी होने में 2 मिनट से भी कम का टाइम लगता है। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ी थोड़ी गाढ़ी होने लगी है। ये बहुत जल्दी ही ठीक हो जाती है। अब ये अच्छे से हो चुकी है। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे उतार लेंगे। अब हमें इसमें 2 चम्मच के आसपास शहद डाल देना है और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब ये बनके बिल्कुल तैयार है। तो अगर आप 5 साल से छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो 1 चम्मच दें। अगर 5 साल से बड़े या फिर बुजुर्ग हैं तो उसे 2 चम्मच दें। आपको ये घरेलू नुस्खा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।